75 HP का सबसे सस्ता CRDI ट्रैक्टर दोस्तों ये है सोनालिका का DI 75, जो कि 4712 सीसी के साथ आता है। 290 Nm का ट्रैक्टर टॉर्क जनरेट करता है। अगर गियर बॉक्स की बात करें तो इसमें आपको 24 स्पीड वाला गियर बॉक्स मिलेगा, 12 फॉरवर्ड प्लस 12 रिवर्स सटल शिफ्ट के साथ में। 2500 kg की जो इस ट्रैक्टर में लिफ्टिंग क्षमता मिलेगी। जो रियर एक्सल है वो भी जो है ना प्लेटरिन ड्राइव के साथ में इसमें आपको रियर एक्सल मिलने वाला है। तो दोस्तों इस ट्रैक्टर की जो कीमत है वो है 13 लाख रुपए ऑन रोड। तो आपको इस सोनालिका का CRDI ट्रैक्टर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।